हेलो एंड वेलकम है दोस्तों आप सभी लोगों का मेरे चैनल पर। मेरा नाम है अमन और आप देख रहे हैं परफेक्ट रूबिक्स क्यूब को। गाइस इस वीडियो में हम करने वाले हैं 4 क्यूब्स की अनबॉक्सिंग जो मैंने मंगवाए थे फ्लिपकार्ट से। तो चलिए देखते हैं कैसे हैं वो क्यूब और करते हैं उनकी अनबॉक्सिंग। तो गाइस ये है वो 4 क्यूब जो मैंने मंगवाए थे फ्लिपकार्ट से। पहले आता है 3x3, ये स्टिकर वाला है शायद से। हाँ ये स्टिकर वाला 3x3 है। और एक है ये 2x2। और एक ये था, ये कौन सा है, मैजिक क्यूब। इसका पता नहीं इन्होंने ये क्यों काट रखा है। और चौथा आता है ये पिरामिड। तो चलो मैं इनको एक एक करके खोल के दिखाता हूँ। पहले हम इसको ही कर लेते हैं। पहले आता है ये पिरामिड। गाइस देखने तो सही लग रहा है, चलाने में भी सही लग रहा है, मस्त लग रहा है गाइस, चलाने में भी बहुत स्मूथ है। देखिएगा इसकी बिल्ड क्वालिटी भी बहुत बढ़िया है। और दूसरे पे आता है गाइस ये 3x3, जो कि इतना स्मूथ नहीं है। मैंने इसे चला के देखा था अभी थोड़ी देर पहले, ये इतना स्मूथ नहीं है, फिर भी ये बहुत सही चलता है। देख सकते हैं आप। भाई वीडियो बनाने के लिए तो ठीक ही लगा मेरे को ये। ज़्यादा वो नहीं है, कॉर्नर कटिंग नहीं कर पाता ये क्यूब ज़्यादा। सही तो है मगर चलने में देखो सही लगा मेरे को चलाने में ये वाला क्यूब भी। और तीसरा आता है ये 2x2। ये देख लीजिए कुछ ऐसी पैकिंग में आता है ये। बॉक्स में से मैंने पहले ही अनबॉक्स कर लिया था कि बॉक्स आपको क्या दिखाना। फ्लिपकार्ट का नॉर्मली बॉक्स होता है वो कार्डबोर्ड वाला, वो क्या दिखाना। ये कुछ इसकी मैनुअली सिखाते हैं, मगर इससे मेरे को आज तक कभी कुछ समझ नहीं आया। आप देख सकते हैं, अगर आपको समझ आ जाए तो कुछ ये पीछे से कुछ ऐसा है, मगर मुझे इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। साइड रखो इसको। ये है 2x2। भाई देखने में तो बड़ा स्मूथ लग रहा है और टच करने में भी बड़ी मस्त फील आ रही है इसके ऊपर। अरे ये मेरे फोकस को क्या हो गया। काफ़ी वैसा है ये, स्मूथ स्मूथ है। ये तो मेरा पहले वाला स्टिकर वाला है ये टूट गया है शायद से। मैंने देखा था पहली वीडियो बना रहा था जब मैं, ये टूट गया था, इसके पूरे बॉक्स बाहर बाहर निकल गए थे, इसलिए मैंने ये नया मंगाया है। देखो इसकी बिल्ड क्वालिटी भी बहुत बढ़िया है भाई साहब, ये भी सही चल रहा था। मगर ये छोटा है ना, मेरे हाथ में जल्दी से आता नहीं है। देखो भाई सही चल रहा है ये भी, सुपर फास्ट। ओह क्या मैंने गलत कर दिया, मगर गाइस मस्त चल रहा है ये भी। ये देख सकते हो आप, काफ़ी अच्छा मटेरियल है इसका भी। गिराऊं क्या? मेरे को सबसे प्यारा लगा इसका, एक तो ये कि स्पीड, ये सही चल रहा है, और दूसरा इसकी स्मूथ, ये कितना स्मूथ है भाई, मज़ा आ गया छू के इसको। और चौथे पे आता है गाइस ये वाला, इसका नाम देखो, पैकिंग देख लो आप। अरे ये फोकस क्यों नहीं होता। ये है मैजिक क्यूब द परफेक्ट माइंड एक्सरसाइज। इसको चलो खोलते हैं। इसे ही मैंने थोड़ा ट्राई करा था बट ये मेरे को आता नहीं, इसको मैंने फर्स्ट टाइम देखा है ऐसा क्यूब। तो इसे सॉल्व कैसे करते हैं मेरे को आता नहीं है, बट टेंशन नॉट, मैं सीख के जल्दी इसका ट्यूटोरियल डालने लगूंगा वीडियो में और आपको भी सिखाऊंगा। मगर ये भी मस्त चल रहा है, और इसको थोड़ा हाथ में पकड़ने में थोड़ा अलग टाइप का फील आ रहा है। राउंड टाइप का, बैरल क्यूब कहते हैं वैसे इसको। मेरे को तो सही लगा ये भी। तो गाइस डालूंगा इसके। और देखो ये ट्विस्ट एंड टर्न भी हो जाता है 3x3 के, तो जैसे ये वाला क्यूब होते हैं ना ट्विस्ट एंड टर्न, कॉर्नर ट्विस्ट होते हैं इनके, ऐसे इसके भी होते हैं गाइस। ये देखो दिख रहा है, इसके भी कॉर्नर ट्विस्ट होते हैं। तो वापस मैं कर देता हूँ इसको। भाई मेरे को तो चारों क्यूब मस्त लगे, स्पीड भी सही है इसकी। गाइस चारों क्यूब बहुत मस्त हैं। और
ये मैंने मंगवाए करीब फ्लिपकार्ट से मंगवाए थे मैंने, कितने के, ये 650 के मैंने कॉम्बो में मंगवाए थे, चारों क्यूब कॉम्बो में मंगवाए थे मैंने ये। तो अगर आपको मंगवाना है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक चेक कर लीजिए, वहाँ से मंगवा लीजिए अगर आपको मंगवाना हो तो। थोड़ा प्राइस ऊपर नीचे हो सकता है, अब मैंने चेक नहीं किया प्राइस कितना है, जब मैंने मंगवाया था तो 650 तक के थे। तो अब आप चेक कर लेना कितने का, या फिर अपनी ऑफलाइन मार्केट में जाके आप एक बार पता कर लीजिए कि वहाँ क्या पता आपके ऑफलाइन मार्केट में भी मिलते हो, क्या पता सस्ते में मिल जाए, आपको पैसे बच जाए आपके। वैसे मेरे को तो क्यूब चारों ही मस्त लगे। और आप बता दीजिए कमेंट बॉक्स में सभी के सब कि आप इन सब में से कौन से क्यूब की वीडियो चाहते हैं, कि मैं कौन से क्यूब की वीडियो स्टेप बाय स्टेप डालूं जो आपको सीखना हो। 3x3 ये मैजिक क्यूब, बैरल क्यूब जो भी बोलते हैं इसको, और 4x4 सीखना है, मिरर क्यूब सीखना है, पिरामिड सीखना है, जो भी सीखना है आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं नीचे। अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर दीजिए एक, और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी क्यूब से रिलेटेड वीडियो सीखने के लिए। बहुत अच्छी तरह समझाता हूँ गाइज, आप कभी डिसअपॉइंट नहीं होंगे। ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।